ये ब्रांड देखिए सनसोई का है और इसका वाट है 750। बहुत अच्छी मिक्सर है और आपने लोगों ने तो देखा, इससे पहले मैंने दिखाया। ये हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं मिक्सचर का। ये हमने फ्लिपकार्ट से मंगाया। देन ये ओपन हो रहा है। ये बॉक्स के अंदर बॉक्स है, मतलब फुल सेफ्टी है, बढ़िया पैकिंग किया है। ठीक से निकाल, ठीक से निकाल। ये रहा दूसरा पैकिंग, ये वाला एक पैक, ये दूसरा। सब उतने बड़े डब्बे में छोटा सा जो है सामान है। अभी खोलते हैं इसे, देखते हैं क्या आता है। ये भी खुल गया हमारा बॉक्स पूरा। ये लग रहा है इन बॉक्स में जार है। ये है मशीन, फुल मिक्सचर। डब्बा इसमें कुछ और है ना। ये है मिक्सचर मशीन, नाइस ब्लैक कलर, फुल बढ़िया बहुत दिख अच्छा रहा है। है। इसका मोटर सही है, अच्छा है। क्यों खोल दिया उसे? ट्रेन छूटा जा रहा था तेरा। ये अब जार खोल दिया उसने, बट कोई नहीं। ये जार लग रहा है 3 जार है इसमें। 4 जार है। 4 ढक्कन कैप जार का ये सॉलिड। जूस का ये जूस वाला बढ़िया दिख रहा है। और ये ट्रांसपेरेंट एकदम मस्त। ऐसे ही होगा। जूस वाला एकदम बढ़िया। ये सही है। ऐसे फिट हो गया। ये सेकंड बॉक्स है, इसमें देखते हैं क्या होता है। ये क्या है? ये छोटा वाला जार, मसाले वाली जार है ये। और ये 3 जो होता है हर मिक्सचर के साथ, बड़ा छोटा। सही है, देख लीजिए। टूटा